हेलो पेरेंट्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो ब्रेस्ट फीडिंग बच्चे हैं या बॉटल फीडेड बच्चे हैं, यानी 0 से 6-7 महीने के बच्चे, उनके लिए बर्फ निकालना इतना इम्पोर्टेंट क्यों है या डकार कैसे निकालें, दोनों के बारे में। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बच्चे जब फीड कर रहे होते हैं, चाहे वो ब्रेस्ट फीड कर रहे हैं चाहे बॉटल फीड कर रहे हैं, उसके साथ साथ वो दूध के साथ साथ हवा भी साथ में लेते जाते हैं, क्योंकि दूध इतना भारी नहीं होता है, इसलिए बीच बीच में जो एयर बबल है वो बच्चों के स्टोमक में प्रॉब्लम करता है, पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम करता है, और जिसके कारण बच्चे कॉलिक हो सकते हैं, रोते रहते हैं, पेट में तकलीफ हो सकती है। तो इसलिए जितनी बार भी बच्चों को फीड कराएं, चाहे वो बॉटल फीड कराएं या ब्रेस्ट फीड कराएं, ये इंपॉर्टेंट है कि आप बच्चों का बर्प निकालें। अब ये जानना ज़रूरी है कि बच्चों की डकार किस तरह से निकाल सकते हैं। तो ये 3 तरीके से निकाल सकते हैं। इसके लिए मैं आपको 3 टेक्निक्स बताऊंगी। उससे पहले मैं आपका इंट्रोडक्शन करवा दूं मेरी इस डॉल से हाय हाय। ये डॉल जो है आज बेबी का काम करेगी और इसके ऊपर ही मैं आपको तीनों टेक्निक बताऊंगी। फर्स्ट टेक्निक, आपने बच्चे को ठीक से फीड करा दिया है और उसके बाद उसको बर्प निकालना है, तो आप क्या कर सकती हैं, बेबी को लिया और इस तरह इसका जो हेड है वो आपके कंधे पे रहेगा ऊपर, और चेस्ट एरिया आपके ब्रेस्ट के साथ ऐसे आना चाहिए ताकि हल्का सा प्रेशर भी पड़े। एक हाथ से आपने पकड़ा है ऐसे हल्का सा, और एक से धीरे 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 अप डाउन, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, इस तरह से कर सकती हैं। हल्का पैट, इससे बर्प निकल जाएगा। या फिर आप सिंपल इस तरह भी कर सकते हो। दोनों में से जो भी आपको कंफर्टेबल लगे, या फिर दोनों को मिक्स भी कर सकते हैं आप, इससे बर्प निकल जाएगा। पेरेंट्स, ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि बर्प सिर्फ फीड फिनिश करने के बाद ही निकालना ज़रूरी नहीं है। कई बार क्या होता है, बच्चे फीडिंग के दौरान भी कॉलिक हो जाते हैं, फीडिंग के दौरान भी उन्होंने कुछ ज़्यादा एयर ले लिया होता है, जिसके कारण वो आगे फीड नहीं कर पाते हैं और रोने लगते हैं। तो उस बच्चों के उस सेंटीमेंट को भी, उस रिएक्शन को भी आपको समझना है और उसे बर्प निकालना है। जब वो बर्प आप निकाल दोगे बच्चे का, तो वो नॉर्मल हो जाएगा और दोबारा फीड करने लगेगा। तो फीडिंग के बीच में भी बच्चों के रिएक्शन को देखते हुए आपने बर्प निकालना है। अब टेक्निक नंबर 2, आपने बेबी को लिया फीड के बाद और इस तरह बिठाइए अपने लैप पे इस तरह बिठा के, और उसका जो फेस है उसको हल्का सा ये कप बना के इस तरह चेस्ट और नेक को सपोर्ट देने के लिए किया है। हल्का सा आगे की तरफ रखिए ताकि पेट पे हल्का सा प्रेशर पड़ना चाहिए। बर्प निकालते समय ये ध्यान दें, पेट पे बिल्कुल हल्का प्रेशर डालें, बहुत ज़्यादा नहीं। और फिर सेम पीछे आप या तो इस तरह से रब कर सकते हो या फिर लाइटली पैट कर सकते हो, या दोनों का मिक्स। अगर इस तरह भी बेबी का बर्प नहीं निकले, कई बार ऐसा होता है, तो आप थर्ड टेक्निक भी अपना सकते हैं। लेकिन थर्ड टेक्निक में ध्यान रखें कि आपका ये बेबी है मान लीजिए, और इसकी ये नेवल है, तो नेवल हमेशा बीच में रखें, नेवल के ऊपर जोर ना डालें, स्पेशली जब बच्चा 1 महीने से छोटा हो। मैं एडवाइस करूँगी कि ये टेक्निक तभी लगाएं बच्चे पे जब वो 1 महीने का हो जाए एटलीस्ट। ऐसे बेबी को रखा, मुंह नहीं दबना चाहिए, मुंह भी एक तरफ आपने फोल्ड कर दिया बच्चे का, यहाँ या यहाँ, जहाँ भी कंफर्टेबल लगे आप अपनी तरफ रखिए ताकि बच्चे का फेस आपके ऑब्जर्वेशन में हो। इस तरह फेस को फोल्ड कर टर्न कर दिया आपने अपनी तरफ, बच्चे का नेवल बीच में होना चाहिए, और दोनों पैर इस तरह से, चाहे आप बैठ के करें चाहे बैठ के या पैर फैला के रखें, दोनों पैर को इस तरह चिपका के, और फिर सेम प्रोसीजर, हेड को टर्न करके रखिएगा अपनी तरफ ताकि बच्चे को कोई प्रकार का सफोकेशन ना हो पाए। और सेम प्रोसीजर है, या तो आप इसको हल्का सा रब कीजिए या फिर पैट कीजिए।